आज आइए विजय टॉय में आप सभी को स्वागत है। तो आपका क्या नाम है? छोटू दादा। आज हमारे वीडियो को लाइक करवाओगे? हाँ। तो बोलो। हमारे जो लगते दो और चैनल को। हाँ, तो आज हम क्या खेलने जा रहे हैं? कार खेलने जा रहे हैं। वाह, चलो फिर खेलते हैं। ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो कार चलाएंगे। और क्या अच्छी वाली चलाओगे? वो भी तो अच्छी है। देखो हमारे छोटू दादा आज सज बज के खेल रहे हैं। इस साइड चलाओ, इस साइड चलाओ। हाँ, इसे ये देखो हमारे छोटू दादा खेल रहे हैं। क्या खेल रहे हो? कार चलाना। कार है। और ये देखो यहाँ पास देखो सुग्गू पुग्गू टोपी लगाए हुए हैं, है ना? कौन है? ट्रैक्टर देखो पलट गया। जाओ जल्दी जाओ, ट्रैक्टर के पास जाओ, जल्दी जल्दी जाओ। जेसीबी से जाओगे क्या? हाँ जाओ, फिर जेसीबी से जाओ। वाह, देखो हमारे छोटू दादा जेसीबी से गए ट्रैक्टर को सीधा करने और यहाँ पास आ गए हैं। छोटू दादा और जल्दी जल्दी खेलो। ये क्या है छोटू दादा? थोड़ा तेज से बोलो। और ये क्या है? ट्रैक्टर। और ये क्या है? ये क्या है? ट्रैक्टर। और ये क्या है? बंदूक। चलो अब खेलेंगे। अब क्या इसको, चलो चिंकी पिंकी को देख लो। और क्या चलाओगे? गाड़ी से आओगे? चिंकी पिंकी की गाड़ी से लाओगे? अच्छा, हम तुम्हारी भाषा नहीं समझ पा रहे हैं। लाओ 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 लाओ। वाह, देखो हमारी गाड़ी आ रहा है। बस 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 बस, स्टॉप। आप जाओ लान। ये क्या है? कार है। CAR। चलो चलो। अच्छा, ये देखो डबल कार कर दिए भैया, डबल कार कर दिए। छोटी के ऊपर बड़ी कार कर दिए, है ना? ध्यान से देखना, छोटी के ऊपर बड़ी कार है। और चलो हमारी आ रही, देखो जहाज कहीं से उड़ते आ रही है। ओ माय गॉड, ये देखो जहाज उड़ रही है भैया। ये देखो हमारी जहाज उड़ रही है। छू छू छुक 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 उड़ गई। और ये दोबारा आ रही है, लैंड हो गई। कहाँ लैंड हो गई? ये देखो इसके ऊपर गिर गई। इसकी हम चाबी मुरेर देंगे तो ये भागने स्टार्ट कर देगी ना। वाह, अभी चलो इसको दौड़ाएंगे। ये देखो इसके पंखा खूब तेजी से नाचेगा। और यहाँ पास चलो, डॉग कहाँ है छोटू दादा? डॉग ले आओ डॉग को। ये देखो डॉग आ गया हमारा। वाह, ये देखो हमारा डॉग है ना, क्यूट सा डॉग है। इसकी मुंडी हिला दे। देखो हमारे छोटू दादा बोल दें कि इसकी मुंडी हिला दो, हमने हिला दिया। ये देखो, वाह, ये देखो कितना क्यूट लग रहा है ना छोटू दादा? क्या लग रहा है? छोटू दादा खेल रहे हैं। चलो भैया, देखो हमारी ये डॉग को देखो। वाह, और ये हमारी हेलीकॉप्टर है। सुग्गू फुग्गू और टोपी लगाए हुए, कितने क्यूट लग रहे हैं। तुमसे ज्यादा क्यूट लग रहे हैं। तुम टोपी यार नहीं लगाए हो। हाँ, लगाओगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक करने को बोल दो। चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हेलो, किससे बात कर रहे हो? बोलो, बस करो बस करो। चलो बोलो, हमारे वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। करो और वीडियो को लाइक कर दो। तब तक हम मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक बाय।